वर्लपूल whitemagic प्रो एक्सेल। जो हम इसका गियरबॉक्स चेंज करने वाले हैं, खोलने वाले, किस तरह से खोलते हैं और क्या क्या पाना लगता है हम आपको दिखाते हैं। इसमें ये टी पाना है 13 नंबर। हमको 10 नंबर 8 नंबर से टी पाना चाहिए। एक स्क्रू ड्राइवर, एक हथौड़ी लगेगा, एक पंच लगेगा और ये 8 नंबर का बॉक्स पाना बोलते हैं इसको। ये एक चीनी है, ठीक है। फिर हम खोलते हैं इसको। खोलने से पहले यहाँ पे स्क्रू इसको खोलना पड़ता है। स्क्रू खराब हो चुका है, खाली घूम रहा है। यहाँ पर स्क्रू होता है। आगे 2 स्क्रू। एक हाथ से काम करने को दिक्कत होता है। पीछे 2 स्क्रू होते हैं। ये बैक कवर है, इसके भी इसको खोलने हैं। एक हाथ से काम करके तो होगा नहीं, इसके लिए भी मैं इसको पोच करूँगा। इसके बाद सब खोल के दिखाऊँगा। अभी हमने बैक कवर खोल दिया। अभी हम मशीन को सुलाएंगे। इसको सारे कनेक्टर को हम निकाल के अलग करेंगे। सारे कनेक्टर को हम अलग करेंगे। हमने इसके सारे वायरिंग अलग करके टॉप को मैंने अलग कर दिया है पूरी तरह से। अभी हम ड्रम को खोलेंगे, इसको भी खोलेंगे। यहाँ के 2 इसको खोलते हमने पाइप के, ड्रम के बॉडी पाइप के, तो उसको खोलते हम इसको खड़ा करेंगे। एजिटेटर खोलने के लिए हमको 8 नंबर का बॉक्स पाना चाहिए। यहाँ पर स्क्रू है 8 नंबर का, बोल्ट बोलते हैं, बोल्ट 8 नंबर का। ये देखिए, ये बॉक्स मैंने ऐसे ही खुलता है। इसको घुमाना है, निकाल दिया हमने। हम उसको खींच के निकालेंगे। देख सकते हैं इसमें अब 10 नंबर का स्क्रू लगते हैं। बोल्ट 10 नंबर का बोल्ट 6 रहते हैं और यहाँ पर एक 10 नंबर का बोल्ट है।
जो कि खोलना पड़ेगा हमको। और खोलने के बाद इसको थोड़ा लूज करने के बाद इसको हमको ठोकना है थोड़ी से, ताकि ये लूज हो जाए। ठीक है, अभी हम उसको खोलेंगे, उसके बाद आपको दिखाते हैं। ये है 10 नंबर का स्क्रू बोल्ट, 10 नंबर का बोल्ट जो 6 होते हैं, इसको खोलना पड़ता है। इसके बाद यहाँ पे स्क्रू है, इसको खोलना पड़ता है, दिखाते हैं। यहाँ पे स्क्रू लगता है। आया, चलो खाने गए, आया। ये फ्लैप खोलना है ऐसा, और ड्रम को भी खोलना है। यहाँ पर भी 10 नंबर का बोल्ट होते हैं, हमने इसको खोल दिया है।